घरों के बाहर कुछ लोग अपनी कार या बाइक को पार्क करते हैं तो उसमें सायरन भी लगवा देते हैं ताकि कोई उसे नुकसान ना पहुंचा पाए। नुकसान पहुंचाए तो तुरंत सायरन बजने लगे। लेकिन सोशल मीडिया पर तेजी से एक वीडियो वायरल हो रहा है जिसमें बाइक के सायरन पर ही एक बच्चा जबरदस्त डांस कर रहा है। दरअसल इस वीडियो की शुरुआत तब होती है जब बच्चा घर से कुछ सामान लेकर बाहर आता है तो सामने खड़ी एक बाइक को देखकर वो रुक जाता है और उस पर एक पैर मारकर उसका सायरन बजा देता है। इसके बाद जो हुआ वो वाकई देखने लायक है। ये वीडियो सोशल मीडिया पर तेजी से वायरल हो रहा है। रिपोर्ट वीडियो डेस्क न्यूज़ ट्रैक.com।